अस्सलाम वालेकुम जी। देखिए, अगर किसी फ़ोन के अंदर चार्जिंग बेस के अंदर इशू आ जाता है और हमारे पास सेम चार्जिंग बेस मौजूद ना हो, तो हम कोई भी चार्जिंग बेस अपनी मर्ज़ी से जो है वो लगा सकते हैं। ये बेस को उतारना है, देखें जी, इस साइडों पे हम सोल्डरिंग करेंगे और थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ये जैक आधा बाहर आ जाएगा। अनदर साइड थोड़ी सी हमने सोल्डरिंग की और प्रेस किया तो ये जैक दूसरी साइड से भी बाहर आ गया। ये प्रॉब्लम थी इसमें। चार्जिंग जैक हमने उतार लिया। अब इसके पॉइंट्स को साफ़ करते हुए स्टूल इधर वाली जगह पर ले जी। अब ये हमारे पास एक नॉर्मल 5 पॉइंट्स चार्जिंग बेस है। चार्जिंग करवाने के लिए हमारे पास सिर्फ 2 पॉइंट्स होते हैं, एक नेगेटिव और दूसरा पॉजिटिव। तो हम लोगों ने इसकी साइड की पिंस को वॉल आउट कर लेना है ताकि बेस जो है वो ग्रिप में आ जाए। तो ये लग गई। अब यहाँ पे एक और काम हम ये करेंगे कि जस्ट जो हमारा नेगेटिव है उसे हम अपनी बेस के ऊपर ही सोल्ड कर लेंगे। नेगेटिव को हम बेस पर ही सोल्ड करेंगे। कैसे? ये वाला कॉर्नर हमारा नेगेटिव का बनता है, इसको बेंड किया और चार्जिंग बेस पर ले आए। इस अंदाज। अब हमारे पास आ जाते रह जाते पॉजिटिव। तो हमेशा याद रखिएगा कॉर्नर कॉर्नर के पॉइंट्स होते हैं। लें जी, लें जी, पॉजिटिव हमने इसका कनेक्ट कर लिया। अब हम लोगों ने चार्जिंग बेस को अपने पॉइंट पर रख के जस्ट सोल्ड करना है साइड्स को। तो नेगेटिव जो है वो हमारा कनेक्ट हो जाएगा इससे। कुछ इस अंदाज से। और अब पॉजिटिव को हम अपने VCC के पॉइंट के ऊपर लगा देंगे। एक्स्ट्रा जो जंपर वायर है उसको भी उतार दें। अब मीटर से देखेंगे कि कहीं हमारे पॉइंट्स शॉर्ट तो नहीं हो गए। तो 100 किलो हम X10 के ऊपर मीटर, ब्लैक वायर ऑन ग्राउंड, रेड VCC, ये बिल्कुल ठीक है। नेगेटिव एंड पॉजिटिव स्टिल नॉट वर्किंग। देयर इज़ समथिंग प्रॉब्लम। दोबारा से चेक करते हैं। ले जी, अब हमने लगाया है इसको। तो फाइनली ये था कि इशू इसमें चार्जर जो था हमारा वो ठीक नहीं था। तो हमने चार्जर रिप्लेस करने के बाद देखा 5 वोल्ट यहाँ पर आ गए और रेड लाइट जो है वो ऑन हो चुकी है। बैटरी जैसे 3.4 पे आएगी ये डिस्प्ले भी शो कर देगा, जिसके लिए हम थोड़ा सा वेट करेंगे।
ले जी, चार्जिंग इसकी एक्टिव हो गई है, 0% पे है। और ये ले जी,